मेरा नाम शहजाद बानू है और मेरे पिताजी का नाम हबीब खां है और उनकी उम्र 52 साल है और हम नगर परिषद वार्ड 12 सिरोही के निवासी हैं। मेरे पिताजी के किडनी व पैर अल्सर हो गया था, जिसके लिए तरुण जी एवं उनके वॉलंटियर ने हमें भेजा जा है। उनकी उदयपुर महाराणा भोपाल हॉस्पिटल में किडनी व पैर का निःशुल्क इलाज हुआ है, जिसके लिए माननीय अशोक जी गहलोत का राजस्थान सरकार का धन्यवाद। प्रदेश में यह योजना सभी के लिए लाभकारी सिद्ध हो रही है।